देखिए रुगू और ये गए थे रुगू का पापा मार्केट। इसको फीवर आया था घुमाने के लिए, घूम रो रहा था। अब देखिए कैसे मुंह बना रहा है। तो आप लोग क्या क्या लाया रुगू? मिठाई लाया है तुम? कैसा कैसा मिठाई है? तो मिक्सचर लाया है जी, खट्टा मीठा मिक्सचर। और वो क्या है? वो क्या है? मिठाई, सब मिठाई है। अरे और क्या है? काजू है और बिस्किट है ना ये। तो मेरे को भी देगा? नहीं देगा? तो खास रहे और बिस्किट मांग रहे हैं। तो बोले खा दो मम्मी, खा दो। तो खाते हैं। कौन सा बिस्कुट है जी? दूसरा बिस्कुट है। लो। डोगू को फुसलाने के बाद हो गया टाइम सब खुलाने का स्कूल से। तो 3:30 बज गया था। तो उसके लाने गए और लेकर आ गए हैं। तो देखिए आ गया रूम पे और अब आ गया रूम पे। अब देखते हैं इसका क्या क्या लंच खाया है नहीं खाया है। बहुत बदमाश हो गया है। तो देखिए गाजर दिए थे और रोटी चायपत्ती दिए थे। तो वो फिनिश हो गया है। सलाद छोड़ दिया है। सलाद था गाजर, चुकंदर और था कुछ अच्छा नहीं लग रहा था और गाजर भी था तो नहीं खाया।